अस्सलामुअलैकुम। आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे एसिसिलांग एफार्वेसन टेबलेट्स के बारे में। एसिसिलांग में बेसिकली एसिटाइल सिस्टीन और विटामिन सी पाया जाता है। एसिसिलांग टेबलेट्स को आम तौर पर गाढ़े बलगम को पतला करने के लिए, खांसी में बलगम को खारिज करने में मदद के लिए, फेफड़ों की बीमारी के लिए, ब्रोंकाइटिस के लिए, नज़ला ज़ुकाम और सीने की जकड़न के लिए, सांस की बीमारियों के लिए, सिगरेट नोशी या इन्फेक्शन की वजह से बलगम को ख़त्म करने के लिए और बाज़ अवकात जिगर के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसको इस्तेमाल करने का तरीका: एक गोली आधे गिलास पानी में घोल के दिन में एक मरतबा खाने के बाद में